हरिओम जी सभी साधकों को। आज हम आपको बताने वाले हैं खांसी का घरेलू उपाय। जी हाँ, किचन से हम किस प्रकार से खांसी की औषधियों का सेवन कर सकते हैं। हमने सबसे पहले दालचीनी, सौंठ, काली मिर्च, अजवाइन, लौंग इस प्रकार की औषधियों को लेना है और थोड़े से गर्म पानी में शहद को डालना है। जी हाँ, उसको आप लीजिए। आप सामान्य तौर से खांसी के रोग से बच सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।